हाय गाइस, वेलकम टू छत्तीसगढ़ गोट फार्म। देखिए गाइस, छत्तीसगढ़ की प्योर देसी नस्ल की बकरी पालन। देखो भाई, बरसात में चारागाह की इतना समस्या रहता है कि केवल भाई का रोड कार्नर चर चर के जिएगा जानवर। और देखो भाई ने एक दो लवारा भेड़ भी जिला रखे हैं। देखिए गाइस, देखो भाई मस्त इतने ही जिएगा। 4 महीना बहुत समस्या रहता है चारागण का। और जब एक खेत खुलेगा तो भाई बता रहा है कि हम लोग भंडारा कर देते हैं जगह का, जबकि मैं बिल्कुल नहीं करता। देखे भाई।